मौलवी हरगिज न शुद मौलूम ता गुला शम्स तबरेज न शुद ये आप समझिए मैं नहीं कह रहा हूँ ये मौलाना रूम कह रही जिसको है जिसको दुनिया मानती हैं अंग्रेज़ भी उनको मानते हैं पर किसी दर्जे किस अंदाज से मानते हैं वो अलग है वाला मगर अंग्रेज़ भी उनकी हमत के कायल हैं और मौलाना रूम क्या फरमा रहे हैं कि मौलवी हरगज़ यानी मौलवी उस वक्त एक मौलवी थे ना आजम थे ऐसा नहीं है ज़ाहिर का इम तो था ज़ाहिर का काल तो था और बेहतरीन वो तो वो थे जो उल्मा को पढ़ाने वाले थे मगर मौलए रूम कब बने ये मुकाम जिसको कहते हैं मौलाना रूम वो कब बने मौलवी हरगिज नशरत मौलए रूम कहते हरगिज मौलवी मौलया रूम नहीं बन सकता ताला में शम्स तब्रेज़ नश्द उनके मुश्क से शम्स तब्रेज़ रही कहते हैं मौलवी इल्म तो पहले ही था मसनवी उनकी ज़बान से क्यों नहीं जा रही थी कभी सोचने की बात है ना इल्म तो था मसनवी नहीं कह सके मसनवी कब कहा अगर आज मसनवी मौलाना रोम ना होती मिसाल के तौर पे वो शम्स अब्रेज़ रहा के मुरीदी में नहीं आते और आप ये प्रीद प्रीद आलिन आलिन, और माहिर आलिम एक बड़े आलिम लोग बायदा मजमु उनको सुनने आते हैं और वो फ्रॉम एक्सपीरियंस ये बात कह रहे हैं क्यास नहीं कर रहे फ्रॉम फ्रॉम पर्सनल एक्सपीरियंस कह रहे हैं मौलवी नशुद हरगे न शुद तम शम्स तबरीज नशुद उनका किस्सा थोड़ा सा आप शेयर कर दो ना मुख्तसर कर रहा हूँ ताकि मान ने चाहता ये फिर तो एकदम इनके महफूज पढ़ेंगे कि ये बहुत बड़े आलम थे दर्श दिया करते थे बहुत बड़े मजमे होते थे शम्स तब्रेज़ रहमतल जो बड़े वली गुजरे हैं एक शम्स तब्रेजी नहीं शम्स सब्जवारी हैं जो मुल्तान में जिनका मज़ार है वो बुजुर्ग शम्स तब्रेज नहीं है वो शम्स सब्जवारी हैं शम्स तब्रेज रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार दो तीन जगह पे आता है एक कोनिया में भी आता है कोई अफगानिस्तान में आता है उसकी कोई पक्की तायुन नहीं है भारत तो वो एक मुकाम आता है फिर अलिया चाहते हैं कि जो उनके सीने में राज हैं वो आगे मुंतकिल हो जाए सल्लम क्या फरमा रहे हैं कि जो मेरे सीने में था वो मैंने सिद्दीक अकबर रज़ी सीने में मुंतकिल कर दिया तो उलूम नबूत अब ये बात से बात निकल रही है उलूम नबूत का ालिब हिस्सा सिद्दीक अकबर रज़ील्ला को मिला है और उलूमे वलायत का गालिब हिस्सा हज़रतली करमल वजह को रज़ी अल्ला है इसका ये मतलब नहीं कि वहाँ उनको नबूत से कुछ नहीं मिला यहाँ सिद्दीक अकबर रजिलात से नहीं मिला मगर वो कहते हैं ना नाइन्टी एट नाइन परसेंट यहाँ ये मिला है वहाँ वो मिला है यानी सीनों से उलूम सीनों से कुछ चीज़ ट्रांसफ़र होती है ना ये सिर्फ पढ़ने पढ़ाने या एकेडमिकली नहीं ट्रांसफ़र होती तो यहाँ से ये प्रूव आ गया हदीस मुबारक ऐसे कि कोई चीज़ तो सीने से सीने से ट्रांसफ़र होती है ना बात तो ये भी समझ आती है कि जो रसूल रसुल्ला सिर्फ ज्यारत से मकामा तय हो जाते हैं उनकी सोबत में अच्छा इसमें कलाम ज़रूरी नहीं है सिर्फ उनकी सोबत में जो आया उनको देखना भी ज़रूरी नहीं नाबीना साहबी भी थे थे वो अगर सोहबत में और जैसे मैंने कहा कि वो सहाबी जो चंद लम्हात गुजारते हैं और शहीद हो जाते हैं उन्होंने तो आप सरम से कोई एक्डेमिकल्म सीखा ही नहीं मगर जो मकसूद मार्फते और कुल के लिए अंदर सलाहित और वो सारे थे वो मुकाम आप सरम की तो क्या शांति हो तो एक लम्हे में तय हो जाते मगर यही सुनत आगे सीना दर सीना ही चली आ रही क्योंकि कल भी उलूम है आपको अर्ज करूँ वो जदसा फरमाते हैं कि जब लफ्ज़ नून कुरान में आता है ना नून तो जब नून की हकीक़त खुली तो इतने इल्म और मार्फत के दरिया थे कि मैं समझा मैं डूब जाऊँगा आप मुझे बताइए कोई मौलू की किताब निकाल के दिखाइए जिसमें वो मारफ़त के लूम हों कहाँ से निकालेंगे ये इन लोगों के पास सीने में और ये सीना दर सीना आते हैं आपसे सलें से और ये अब आप कहेंगे किताब में क्यों नहीं मिलते कि एक, एक उलूम का दर्जा वो होता है जो हमारी अकलों में आ ही नहीं सकता और वो ऐसे राज होते हैं अल्लाह सुबहाना ताली के कि आगे बताना भी मना होता है और अगर ये बताएँ भी तो हमें समझ में नहीं आएगी इसका एक सैम्पल देखना चाहते हैं तो आप बीती हज़रत शेख शेखीस की पढ़िएगा उसमें एक वाक़ लिखा है जहाँ जैसे मुझे याद है कि हज़रत मौनास रहा ने एक दिन मदरसे के सारे उस्तादों को जमा किया और बयान शुरू किया तो उस्ताद कहते हैं कि हमें वो कौन सी जबान बोल रहे थे क्या कह रहे थे किस मौजू पे बात कर रहे थे हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था और वो लगे हुए थे बिल्कुल अपने तरंग में तो कुछ देर बाद किसी एक उस्ताद की हिम्मत हुई उनका नजूल नज़ुल जी नजूल का फिर उनकी ज़बान तो हमें समझ में आने लगी उसके बाद मगर वो क्या बातें कर रहे थे वी कुड नॉट अंडरस्टैंड समझ में ही बिल्कुल नहीं आ रहा था वी कुड नॉट कॉम्प्रीह मतलब बात यह है कि मैं कहता हूँ मैंने एक जानवर देखा जो घोड़े जैसा था आप समझ जाते हैं मगर जब ऐसी मार्फत की चीज़ें अल्लाह पाक के कायनात के हकायक के दिलों में उतरते हैं तो जिसकी कोई नज़ीर ही नहीं होती वो ये उसकी नज़ीर तो वही समझ तकता है जो उस मुकाम पे हो दूसरा आदमी समझ ही नहीं सकता और वाकई इस इस वक्त आके इसकी इजाज़त भी नहीं होती मगर ये कल्ब से आता है तो इस वक्त तो आपको समझ में आएगा ना कि हर लाइन में आप यहाँ देखेंगे कि अपने अखलाक रजीला की सफाई के लिए और यानी सारे बड़े बड़े हों बुज़ुर्ग हों सब किसी बड़े अल्लाह वाले से रुजू करके अपनी असलाह करवाई है ये सुन्नत है साहबा ने भी एक रसुल्ला सेम से करवाई थी और इसी तरह तो इसके बगैर बहुत मिल जाएगा तो आप एक अच्छे इंसान ये नहीं कि इसकी ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है मगर तो अगर आप ये जानते हैं कि अपनी असलाह फ़र्ज़ैन है अपनी असलाह फ़र्ज़ैन है तो अगर आपकी असला बैठे बैठे घर में हो जाती तो नथिंग लाइक इट मगर घर बैठे बैठे नहीं हुई आज तक असला आपके पैंतीस साल चालीस साल साठ साल गुजर गए हैं इन तो मुझे सारा है हलाल हराम अल्लाह से महब्बत रसुल्ला सलम से मोहब्बत किसी का दिल न दुखाना अखलाक अच्छे घर वालों से अच्छे सब जानते हैं होता क्यों नहीं है अगर इतना इल्म और हम सब जानते हैं और ये दावा करते हैं नहीं, नहीं अल्लाह से हमारा ताल्लुक है रसूल रसुल्लम से ताल्लुक है फिर ये नाफरमानियाँ कैसी और अगर ये नाफरमानियाँ हो रही हैं तो अभी निकलेंगी कैसे थोड़ा इसको बड़ा एनालिटिकली सोचें उसके लिए फिर आपको कहीं जाना पड़ेगा अपनी सलाह करनी पड़ेगी और ऐसी जगह जाना पड़ेगा जिसके जहाँ ज़ाहिर भी मिले और बातिन भी मिले